आज हमारा टॉपिक जीएसटी एस्पेक्ट्स इन रियल एस्टेट है। सो लेट मी शेयर फर्स्ट माय पीपीटी विद यू। सो तो रियल इस्टेट ट्रांजेक्शन बेसिकली जीएसटी में इट्स नॉट अ पर्टिकुलर टॉपिक। तो जीएसटी के अंदर क्या क्या इम्पैक्ट रियल इस्टेट ट्रांजेक्शन में आते हैं आज वो हम डिस्कस करेंगे। सो फर्स्ट ऑफ ऑल एक ओवर लुक देख लेते हैं। रियल इस्टेट ट्रांजेक्शन के अंदर बेसिकली ज्वाइंट डेवलपमेंट एग्रीमेंट होते हैं। ज्वाइंट डेवलपमेंट एग्रीमेंट के अंदर देर आर टू ट्रांजेक्शन इन्वॉल्व इन दिस केस। The first is transfer of development right. So we are calling it as transaction number one. Second is construction development for landowner. So this is we called it as transaction number two, which is happening in joint development agreement. We will further discuss construction of flat units intended for sale to buyers by the developer, and the another transaction we will discuss, sale of developed plot of land, transaction number four. And last one, the sale of land owner share by the landowner, the transaction number five. So basically today we discuss these five transaction in the real estate transaction. So let's start with the joint development agreement. So basically, in the joint development agreement, what happens? The landowner transfers the development rights to the developer for construction of a building over that land to further sell it to the prospective buyers. So transfer of development right ka kya taxability hai in the GST regime? Vis-a-vis service tax regime. So अगर हम GST regime की बात करते हैं तो GST regime के अंदर जो GST is payable on supply of goods and supply of service. So the goods have been defined and the service has been defined. The definition of service is very very wide under the GST regime, which says anything other than goods would be considered as service. And there is one exclusion under the Schedule 3, which says sale of land will not be treated as supply of goods and supply of service. So considering this, the development rights are falling within the definition of service and have not been excluded from the Schedule 3. So therefore, the development rights transferred in the GST regime are leviable to GST. So how it is different from the service tax regime? There is a exclusion in the definition of service in the service tax regime that was regarding the immovable property. So in the service tax, the Finance Act 1994, meaning of the service defined as the exclusion from service the immovable property. The immovable property has been excluded from the definition of service. Now this development rights are the rights which arises from the immovable property. So the term has not been defined in the service. The immovable property has not been defined in the service tax regime. So therefore, if we talk about what is the immovable property, so General Clauses Act defines the immovable property, the land, and any rights arises of the land is also an immovable property. So development right
are considered by the courts as immovable property in CHEDA housing. DLF ke case mein bhi in the 2019 in the service tax regime, DLF commercial ke case mein bhi, by placing the reliance on the CHEDA housing, the Chandigarh tribunal held that since the immovable property has been excluded from the ambit of the service in the service tax law, so therefore they have said that being an immovable property, development rights being a right arises out of the land is a immovable property, therefore not leviable to service tax regime. Lekin agar hum GST ki dekhte hain, so GST mein immovable property ka exclusion nahi hai. GST mein jo exclusion hai wo hai sale of land ka. So therefore development right being a sale of right arise of land and not an immovable, so it's a immovable property, but jo GST mein exclusion hai wo sirf aur sirf sale of land ki hai. So therefore with effect from 1st July 2017 jo development rights transferred hue hain ya honge us pe GST lagega. अब एक क्वेश्चन आता है कि डेवलपमेंट राइट ट्रांसफर हो गए 1 जुलाई 2017 से पहले, लेकिन उनपे अभी कंस्ट्रक्शन नहीं हुआ है या कंस्ट्रक्शन चल भी रहा है. सो डेवलपमेंट राइट जो 1 जुलाई 2017 से पहले ट्रांसफर हो गए हैं, सो दैट ऑल टुगेदर डिपेंड ऑन द जॉइंट डेवलपमेंट एग्रीमेंट विच इज एंटर्ड बाय द लैंड ओनर एंड द डेवलपर. सो अगर डेवलपमेंट राइट कंप्लीटली 1 जुलाई 2017 से पहले ट्रांसफर हो गए तो उसके अंदर जीएसटी नहीं लगेगा, बिकॉज द लेवी फॉल्स विद इन द सर्विस टैक्स रिजीम और सर्विस टैक्स रिजीम के अंदर ट्रांसफर ऑफ डेवलपमेंट राइट वर नॉट लिवियबल टू सर्विस टैक्स. सो एनी राइट्स विच ट्रांसफर्ड आफ्टर 1st जुलाई 2017 डिपेंडिंग ऑन द जॉइंट डेवलपमेंट एग्रीमेंट दोज आर टैक्सेबल. अब क्वेश्चन आता है कि व्हाट इज द टैक्स रेट ऑन द जॉइंट ट्रांसफर ऑफ डेवलपमेंट राइट्स. सो बेसिकली द टैक्स रेट इज 18%. इसकी अगर एसएससी कोर्ट की बात करते हैं तो गवर्नमेंट ने जब 1 अप्रैल 2019 से डेवलपमेंट राइट के ऊपर एग्जेम्पशन दी थी, सो दे हैव क्लासिफाइड इट अंडर एसएससी 9972. बट अगर हम प्राइमा फेसाई डिटेल्ड में 9972 देखते हैं तो उसके अंदर ये डेवलपमेंट राइट्स फॉल नहीं होते हैं. बट इन एनी केस बिकॉज रेजिडुअल एंट्री जो 99997 के अंदर है वो भी 18% के अंदर है, तो इट विल नॉट इंपैक्ट एट प्रेजेंट द टैक्स रेट. सो डेवलपमेंट राइट्स आर टैक्सेबल एट 18%. सो अभी तक हमने जो डिस्कशन किया वो ये डिस्कशन किया कि डेवलपमेंट राइट्स 1 जुलाई 2017 से टैक्सेबल है. अब 1 अप्रैल 2019 में एक पैराडाइम शिफ्ट आया था इन द रियल एस्टेट सेक्टर. द स्ट्रक्चर ऑफ द रेजिडेंशियल टैक्सेशन ऑन रेजिडेंशियल अपार्टमेंट्स हैव बीन टोटली चेंज्ड इन द जीएसटी. सो क्योंकि 1 जुलाई 2019 से डेवलपर्स को आईटीसी डिनाई कर दिया, रिस्ट्रिक्ट कर दिया था, बेसिकली डिनाई कर दिया था, सो उसके कारण the government has exempted few input services like development rights and long term lease. So these two services have been exempted by the government, but that is for residential apartment. So agar hum exemption ki baat kare to any transfer of development right on or after 1st april 2019 usme if that is related to construction of residential apartment. So please note, if it is related to construction of residential apartment, then it is exempted, but it is subject to certain conditions. वो condition क्या है कि अगर आपका कोई भी flat unsold रह जाता है on the issuance of completion certificate. So अगर example लेते हैं, so एक society के अंदर the developer has constructed 400 flats. Us 400 flats mein se 70 flats belongs to the landowner and 330 flats belongs to developer.
उस 330 फ्लैट्स के अंदर अगर 250 फ्लैट्स सोल्ड हो जाते हैं और 80 फ्लैट्स रिमेन्स अनसोल्ड, सो एज पर दिस एग्जेम्पशन कंडीशन उस 80 फ्लैट्स जो सीसी वाले दिन अनसोल्ड रह गए, जिसके ऊपर डेवलपर ने टैक्स पे नहीं किया, टू दैट एक्सटेंट वो एग्जेम्पशन विड्रॉ हो जाएगी. सो देयर इज अ फॉर्मूला प्रिस्क्राइब्ड अंडर द लॉ कि वो एग्जेम्पशन उसमें क्या है कि 80 फ्लैट्स के प्रोपोर्शनेट जो अनसोल्ड इन्वेंट्री है डेवलपर के पास, उसके प्रोपोर्शन में डेवलपर को डेवलपमेंट राइट के ऊपर टैक्स देना है बिकॉज उसकी एग्जेम्पशन विड्रॉ हो जाएगी. अब वो टैक्स कैसे पे होगा? 80 फ्लैट्स के ऊपर डेवलपमेंट राइट 18% से कंप्यूट होगा और सब्जेक्ट टू मैक्सिमम 5% और 1% ऑफ द अनसोल्ड इन्वेंट्री, जो भी लोअर होगा उतना टैक्स पे करना होगा. सो दिस एग्जेम्पशन इज बेसिकली फॉर द कंस्ट्रक्शन ऑफ रेजिडेंशियल अपार्टमेंट विच आर सोल्ड प्रायर टू इश्यूएंस ऑफ सीसी बाय द डेवलपर. Now a question arises that this exemption is available with effect from 1st April 2019 and only for construction of residential apartment. So there are 2-3 things which we have to see. Jo development right 1 April 2019 se pehle transfer ho gaye, yani ki 1 July 2017 se 1 April 2019 ke beech mein jo development right transfer hue uske upar koi exemption nahi hai. अब गवर्नमेंट ने एग्जेम्पशन 1 अप्रैल 2019 से इसीलिए दी थी कि डेवलपर को आईटीसी अवेलेबल नहीं है. अब 1 अप्रैल 2019 से पहले मेरे डेवलपमेंट राइट ट्रांसफर हो गए, लेट अस से मेरे डेवलपमेंट राइट अक्टूबर 2018 में ट्रांसफर हो गए हैं, बट मुझे अभी प्रोजेक्ट सेंक्शनिंग और सब लेने में टाइम लग रहा था, तो मुझे कंस्ट्रक्शन स्टार्ट करना था. इन बिटवीन 1 अप्रैल 2019 से नया टैक्स स्ट्रक्चर आ गया, सो जो प्रोजेक्ट स्टार्ट नहीं हुए थे उनके ऊपर 1 अप्रैल 2019 से नया टैक्स स्ट्रक्चर लगना था. लेकिन वही डेवलपर अगर वो डेवलपमेंट राइट्स जो 1 अप्रैल 2019 से पहले ट्रांसफर हो चुके हैं उसके ऊपर तो टैक्सेशन है, और ऐसे केसेस में रिलैक्सेशन गवर्नमेंट ने नहीं दिया. And till date, there is no such exemption that कि development right 1/4/2019 से पहले transfer हो गए हैं और project जो है वो 1 अप्रैल 2019 के बाद start हुआ है जो नए tax structure में. Second, अगर हम बात करें the development right for the construction of commercial units, उसके ऊपर भी exemption नहीं है. Secondly, note there are two types of distinction has been created from 1st April 2019 for the tax rate. One is called residential real estate project, and the another one is real estate project. So residential real estate project mein wo projects aate hain jiske andar residential apartments and not more than 15% commercial apartment ho. और जिस प्रोजेक्ट के अंदर मोर देन 15% कमर्शियल अपार्टमेंट है वो रियल एस्टेट प्रोजेक्ट डिफाइंड है. तो इवन आरआरईपी में भी रियल रेजिडेंशियल रियल एस्टेट प्रोजेक्ट जिसमें कमर्शियल 15% से कम है, उस केस में भी अगर आपका लेटेस्ट एक प्रोजेक्ट है जिसके अंदर कमर्शियल आपका 12% है और रेजिडेंशियल 88% है, तो आपको जो ट्रांसफर ऑफ डेवलपमेंट राइट में एग्जेम्पशन मिलेगी वो 88% पे मिलेगी, और 12% जो कमर्शियल प्रोजेक्ट से रिलेट करता है उसके ऊपर ट्रांसफर ऑफ डेवलपमेंट राइट की एग्जेम्पशन नहीं है. नाउ थर्ड एस्पेक्ट, द एग्जेम्पशन इज नॉट अवेलेबल ऑन द रेजिडेंशियल प्लॉट्स बिकॉज द एग्जेम्पशन नोटिफिकेशन स्पेसिफिकली प्रोवाइड्स द एग्जेम्पशन फॉर कंस्ट्रक्शन ऑफ रेजिडेंशियल अपार्टमेंट. सो ट्रांसफर ऑफ डेवलपमेंट राइट फॉर कंस्ट्रक्शन ऑफ रेजिडेंशियल अपार्टमेंट. इफ वी लुक द डेफिनेशन ऑफ रेजिडेंशियल अपार्टमेंट इन द रेरा, सो द रेजिडेंशियल प्लॉट्स विल नॉट फॉल विद इन द डेफिनेशन ऑफ रेजिडेंशियल अपार्टमेंट, सो देयरफॉर द एग्जेम्पशन ऑन ट्रांसफर ऑफ डेवलपमेंट राइट इन रिलेशन टू ट्रांसफर फॉर रेजिडेंशियल प्लॉट्स विल नॉट बी available.
Now, we have discussed ki GST is leviable. We have discussed at the rate in 18%. We have also discussed the exemption. Now, if we see, हमें किस समय पे टैक्स देना है. सो टाइम ऑफ सप्लाई अराइजेस, द लायबिलिटी टू पे टैक्स अराइजेस व्हेन द टाइम ऑफ सप्लाई अराइजेस. सो अगर मैं ट्रांसफर ऑफ डेवलपमेंट राइट की बात करूं तो 24 जनवरी 2018 तक देर इज नो स्पेसिफिक टाइम ऑफ सप्लाई प्रोवाइडेड फॉर द ट्रांसफर ऑफ डेवलपमेंट राइट्स. सो देयरफॉर द टाइम ऑफ सप्लाई shall be governed by section 13 of the CGST or SGST Act. Section 13 क्या बोलता है कि in case of supply of service, the time of supply shall be the earliest of the following. Basically means आप invoice raise करेंगे या payment receive करेंगे, whichever is earlier. So on raising of invoice or receipt of payment, whichever is earlier, the time of supply in case of service. तो अगर मैं ट्रांसफर ऑफ डेवलपमेंट राइट की बात करता हूं तो ट्रांसफर ऑफ डेवलपमेंट राइट के अगेंस्ट जो कंसीडरेशन मिलता है लैंड ओनर को, वो दो फॉर्म में मिलता है. इन द फॉर्म ऑफ कंस्ट्रक्शन सर्विस बाय द डेवलपर ऑन द लैंड ओनर शेयर्स, एंड सेकेंडली मॉनेटरी कंसीडरेशन. So monetary consideration की बात करें तो since it is whenever it is will be paid, but अगर invoice raise करने की बात करते हैं तो service के केस में on invoice has to be raised within 30 days from the provision of service. So transfer of development right, once transferred, the compliance requirement of raising the invoice immediately arises, and therefore the landowner is required to raise the invoice within 30 days of the transfer of development rights and required to pay tax on that up to 24 January 2018. But in cases mein landowner ne invoices raise nahi kari hai. So if you look section 13 says in cases where the invoices are not raised, the liability, the time of supply shall arise from the date of provision of service. So in case landowner will not raise the invoice, so liability to pay tax on transfer of development right will arises on the date on the transfer of development right. Now 25 January 2018, the government has issued a notification 4/2018. Is notification ke andar time of supply for the transfer of development right has been specifically provided. So what the notification 4/2018 has provided, the notification 4/2018 mein ye provide hua ki in case of transfer of development right where the consideration will received by the landowner in the form of construction service. So this notification provides the time of supply in case jahan par लैंड ओनर को कंसिडरेशन इन द फॉर्म ऑफ कंस्ट्रक्शन सर्विस मिली है. तो इन द फॉर्म ऑफ जब कंस्ट्रक्शन सर्विस मिली है तो द नोटिफिकेशन 4/2018 प्रोवाइड द टाइम ऑफ सप्लाई अराइजेस व्हेन द लैंड ओनर डेवलपर ट्रांसफर्स द पोजेशन और द राइट इन कंस्ट्रक्टेड कॉम्प्लेक्स बाय एंटरिंग इन टू कन्वेंस डीड और सिमिलर डॉक्यूमेंट, फॉर एग्जाम्पल अलॉटमेंट लेटर. सो इसको एग्जाम्पल से समझते हैं. डेवलपर लैंड ओनर ने डेवलपमेंट राइट ट्रांसफर किए, उसने ये एग्री किया कि 25% एरिया में कंस्ट्रक्शन करके फ्लैट्स डेवलपर लैंड ओनर को देगा, 75% में कंस्ट्रक्शन करके डेवलपर के पास रहेगा, प्लस इन एडिशन टू इट 10 crore rupees कंसिडरेशन एडिशनली डेवलपर लैंड ओनर को देगा. सो देर आर टू कंसिडरेशन इन्वॉल्व इन दिस केस. पहला मॉनिटरी कंसिडरेशन ऑफ ₹10 crore. सेकेंडली द कंसिडरेशन इन काइंड विच इज इन द फॉर्म ऑफ कंस्ट्रक्शन सर्विस. सो विद इफेक्ट फ्रॉम 25 जनवरी 2018 नोटिफिकेशन 4/2018 प्रोवाइड दैट
the liability to pay tax on the consideration which is received in the form of construction service. Landowner को tax कब pay करना है? जब developer landowner को उसके right की possession, उसके constructed right, यानी कि 25% constructed area का possession जब उसको transfer कर देगा by entering into conveyance deed or similar document, for example allotment letter. So sometime allocation कर देते हैं flats developers की और through an conveyance deed तो sale deed sign कर ली या फिर allotment के letter के through identify कर दिए flats. So through these documents, as soon as constructed complex में rights transfer हो जाएगा to the landowner, liability to pay tax on the landowner arises. अब monetary consideration की बात करते हैं 10 crore rupees की, तो सेक्शन 13 से गवर्न होगा वो, अगेन ऑन द रिसिप्ट ऑफ कंसिडरेशन और द प्रोविजन ऑफ और द रेजिंग ऑफ इनवॉइस व्हिच एवर इज अर्लियर. सो 4/2018 में ओनली इन रिस्पेक्ट ऑफ द कंस्ट्रक्शन सर्विस. नाउ 1 अप्रैल 2019 से अगेन टाइम ऑफ सप्लाई इन केस ऑफ ट्रांसफर ऑफ डेवलपमेंट राइट चेंज हो गया. अब वो क्यों करना पड़ा? बिकॉज सी अगर मैं रेजिडेंशियल अपार्टमेंट की बात करता हूं तो अभी वी हैव डिस्कस्ड कि फ्रॉम 1 अप्रैल 2019 द डेवलपमेंट राइट ट्रांसफर्ड फॉर द रेजिडेंशियल अपार्टमेंट हैज बीन एग्जेम्प्टेड बट सब्जेक्ट टू द कंडीशन कि अनसोल्ड इन्वेंट्री अगर रह गई तो अनसोल्ड इन्वेंट्री की एक्सटेंड में एग्जेम्प्शन विड्रॉ हो जाएगी और ट्रांसफर ऑफ डेवलपमेंट राइट टू द एक्सटेंड ऑफ अनसोल्ड इन्वेंट्री उसके ऊपर टैक्स देना होगा. So, अब अनसोल्ड इन्वेंट्री कब पता लगेगी हमें? अनसोल्ड इन्वेंट्री का जो डिसाइड होगा पता लगेगा वो तो ऑन द डेट ऑफ सीसी होगा. सो बिकॉज ऑन बिफोर द डेट ऑफ सीसी एग्जेम्पशन है. ऑन द डेट ऑफ सीसी हमें पता लगा हमारे एग्जांपल में कि हमारे 80 फ्लैट्स अनसोल्ड हैं. सो वो 80 फ्लैट्स के ऊपर टैक्स कंप्यूट होगा. सो देयरफॉर time of supply in case of transfer of development right for residential apartment, both in case of monetary consideration and the consideration which is received in the form of construction service, dono ke case mein monetary consideration as well as consideration received in the form of construction service has been deferred to the date on the issuance of CC or first occupation whichever is earlier. So jis bhi month mein first occupation ho jayega us प्रोजेक्ट का या सीसी इश्यू हो जाएगा उस डेट पे टाइम ऑफ सप्लाई अराइज हो जाएगा इन केस ऑफ ट्रांसफर ऑफ डेवलपमेंट राइट फॉर रेजिडेंशियल अपार्टमेंट टू द एक्सटेंड ऑफ अनसोल्ड इन्वेंट्री बिकॉज एग्जेम्प्शन विथड्रॉ हो जाएगी. अब ट्रांसफर ऑफ डेवलपमेंट राइट फॉर कमर्शियल अपार्टमेंट की बात करें या ट्रांसफर ऑफ डेवलपमेंट राइट फॉर प्लॉट्स की बात करें, क्योंकि उसके ऊपर एग्जेम्प्शन नहीं है तो उसकी मॉनेटरी कंसिडरेशन अगेन सेक्शन 13 में टैक्सेबल है. यानी कि मॉनेटरी कंसिडरेशन फॉर द ट्रांसफर ऑफ डेवलपमेंट राइट फॉर कमर्शियल अपार्टमेंट और रेजिडेंशियल प्लॉट्स, प्लॉट ऑफ लैंड, मॉनेटरी कंसिडरेशन अगेन सेक्शन 13 से गवर्न होगी. टाइम ऑफ सप्लाई, रिसीप्ट ऑफ पेमेंट और इन रेजिंग ऑफ इनवॉइस व्हिचएवर इज अर्लियर. एंड इफ द कंसिडरेशन इज इन द फॉर्म ऑफ कंस्ट्रक्शन सर्विस सो That is on issuance of CC or first occupation. So, अगर इसको sum up करते हैं time of supply को, तो 24 जनवरी 2018 तक section 13 normally govern होगा. 25 जनवरी 2018 से 31 मार्च 2019 तक monetary consideration section 13, consideration in the form of construction service governed by notification 4/2018. With effect from 1st April 2019, transfer of residential apartment consideration both in monetary form and in the form of construction service on issuance of CC, transfer of development right for commercial apartment, time of supply for monetary consideration section 13 or consideration in the form of construction service on issuance of OC and first occupation. Now, since tax is payable with effect from 1st July 2017 on this transfer of development right, so who is the person who is liable to pay the GST? So
until unless the person is notified under section 93 and 94, the liability to pay tax is on the supplier of the service. And 31 March 2019 tak, supplier of service, that is landowner. Landowner is only the person who is required to pay GST on the transfer of development rights. With effect from 1st April 2019, developer being a recipient of service is liable to pay tax under reverse charge. So please note it again, with effect from 1st April 2019, developer, the promoter or the developer being a recipient of service of transfer of development rights is liable to pay tax under reverse charge. Now valuation ki baat karte hain, because development right ke against, in lieu of development rights, लैंडओनर को जो कंसिडरेशन मिलता है एज वी डिस्कस्ड इन आर एग्जाम्पल, इट कुड बी मॉनिटरी एज वेल एज इन द फॉर्म ऑफ कंस्ट्रक्शन सर्विस. सो जनरली डेवलपर्स एंटर्स इन टू लैंड ओनर की ओके वी विल ट्रांसफर यू द 25% कंस्ट्रक्टेड एरिया एंड वी विल रिटेन 75%, एंड इन एडिशनली दे ऑल्सो एग्री फॉर सम मॉनिटरी कंसिडरेशन. तो अगर 31 मार्च 2019 तक बात करें तो देर इज नो स्पेसिफिक रूल्स और द सेक्शन फॉर द वैल्यूएशन ऑफ द डेवलपमेंट राइट्स. सो डेवलपमेंट राइट के अगेंस्ट में अगर मॉनेटरी कंसिडरेशन मिल रही है, दैट इज टैक्सेबल एज नॉर्मली. बट जहां पर पार्शियल कंसिडरेशन इन द फॉर्म ऑफ इन काइंड होती है, विच इज इन द फॉर्म ऑफ कंस्ट्रक्शन सर्विस, Rule 27 provides a valuation mechanism which provides for कि ठीक है development open market value, like kind and quality, फिर cost plus 10% and any other reasonable method. So rule 27 के अंदर development rights की valuation हम कर सकते थे 31 मार्च 2019 तक. So जो भी development rights 31 मार्च 2019 तक transfer हुए हैं उसकी valuation we can do under rule 27. Generally is cases mein jo construction service hai, because development right ke badle mein hame kya mila, construction service from the developer. So jo bhi development right ki consideration hogi wo construction service ki hogi. Construction service ki jo value hai wo generally cost plus 10% basis, matlab cost kyunki डेवलपर के पास अवेलेबल होती है फॉर द कंस्ट्रक्शन ऑफ द लैंड ओनर शेयर्स. तो जनरली द डेवलपर्स वैल्यूड इट ऑन द कंस्ट्रक्शन कॉस्ट एंड दे एडेड 10% मार्जिन एज प्रोवाइडेड इन द रूल 30. जनरली दे फॉलो इट. अब 1 अप्रैल 2019 से गवर्नमेंट ने इसका वैल्यूएशन मैकेनिज्म चेंज कर दिया. अगर हम सर्विस टैक्स रिजीम की बात करें, सर्विस टैक्स रिजीम के अंदर दो सर्कुलर आए थे, एक 2010 के अंदर और एक 2012 के अंदर. उस सर्कुलर ने इस जॉइंट डेवलपमेंट एग्रीमेंट कोलैबोरेशन अरेंजमेंट के अंदर एक मैकेनिज्म बनाया था, बिकॉज वो सर्कुलर के थ्रू आया था. तो जिन जिन एसेसीज के वो अगेंस्ट जा रहा था बिकॉज इट वैल्यूड इट वेरी हाई, तो वो उसको फॉलो नहीं होता था. लेकिन इस बार उन्होंने जीएसटी के अंदर एग्जेम्पशन नोटिफिकेशन के थ्रू, प्लीज नोट यहां पर, क्योंकि इन्होंने डेवलपमेंट राइट एग्जेम्प्ट कर दिए, सो इन्होंने यहां पर एग्जेम्पशन नोटिफिकेशन के थ्रू वैल्यूएशन मैकेनिज्म इंसर्ट किया. व्हाट दे सेज, वैल्यू ऑफ सप्लाई ऑफ सर्विस बाय वे ऑफ ट्रांसफर ऑफ डेवलपमेंट राइट्स और एफएसआई बाय अ पर्सन टू द प्रमोटर अगेंस्ट कंसिडरेशन इन द फॉर्म ऑफ रेजिडेंशियल और कमर्शियल अपार्टमेंट shall be deemed to be equal to the value of similar apartment charged by the promoter from the independent buyer nearest to the date on which such development rights or FSI is transferred to the promoter. तो अगर हम इस पैरा 1A की बात करें, तो ये पैरा ए अपनी क्या इंटेंट शो कर रहा है यहाँ पर? ये यहां ये बोल रहे हैं कि जहां पर भी लैंड ओनर को
डेवलपमेंट राइट के अगेंस्ट कंसीडरेशन रेजिडेंशियल या कमर्शियल अपार्टमेंट के फॉर्म में मिलेगी, वहां पर उसकी वैल्यूएशन कैसे होगी, उस रेजिडेंशियल और कमर्शियल अपार्टमेंट की वैल्यू जो सिमिलर अपार्टमेंट की वैल्यू डेवलपर ने इंडिपेंडेंट बायर से चार्ज की है नियरेस्ट टू द डेट ऑफ एंटरिंग इनटू द डेवलपमेंट एग्रीमेंट और द ट्रांसफर ऑफ राइट्स। अब यहां पर प्रॉब्लम क्या है, यहां दो तीन प्रॉब्लम्स हैं। यहां एक तो डिपार्टमेंट इसको ये कंसीडर कर रहा है कि जो लैंड है, जो डेवलपमेंट राइट्स है, वो 100% ट्रांसफर कर दिए लैंड ओनर ने डेवलपर को, और जो डेवलपर है वो उसके बदले उसको पूरा का पूरा फ्लैट दे रहा है इंक्लूडिंग द लैंड। सो ये बहुत इंटरेस्टिंग है। एक तरफ ट्रांसफर ऑफ डेवलपमेंट राइट सर्विस मान के टैक्स कर दिया, और ये कंसीडर हुआ कि ट्रांसफर ऑफ डेवलपमेंट राइट में सेल ऑफ लैंड नहीं होता है, लैंड ट्रांसफर नहीं होता है डेवलपर को। लेकिन दूसरी तरफ जब वैल्यूएशन डिफाइन कर रहे हैं तो वैल्यूएशन इस तरीके से डिफाइन करी इन्होंने कि जब इन माय एग्जांपल अगर मैं 25% राइट पे जो कंस्ट्रक्शन होगा वो डेवलपर लैंड ओनर को कर रहा है, तो इफेक्टिवली तो 75% ही लैंड ट्रांसफर हुआ और वो डेवलपर का शेयर है, मेरे 25% का शेयर के ऊपर सिर्फ और सिर्फ कंस्ट्रक्शन करके दिया लैंड ओनर ने। लेकिन यहां पर जो वैल्यूएशन मैकेनिज्म है वो ये कंसीडर कर रहा है कि पहले 100% लैंड डेवलपमेंट राइट ट्रांसफर हो गया और उसके 25% पे कंस्ट्रक्ट करके रेजिडेंशियल या कमर्शियल अपार्टमेंट विद लैंड, कमर्शियल अपार्टमेंट विद लैंड डेवलपर ट्रांसफर करता है लैंड ओनर को। सो दिस इज द प्रॉब्लम इन दिस केस। अब हाउ दिस प्रॉब्लम अराइजेस, सी डेवलपमेंट राइट, आपको डेवलपमेंट राइट आपने ट्रांसफर किया, आपने अपना लैंड, एक सर्टेन वैल्यू है उसकी आपके डेवलपमेंट राइट्स की, आपने 25% लैंड तो अपना अपने पास ही रखा हमेशा से, और जो सिमिलर अपार्टमेंट की वैल्यू होती है, जो सिमिलर जो इंडिपेंडेंट बायर से चार्ज होता है, उसमें बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं, उसमें कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन तो है, विच आइडियली शुड बी टेकन ओनली कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन प्लस 10% मार्जिन, वहां पर मार्केट एप्रिसिएशन है सिमिलर अपार्टमेंट का और लैंड का भी एप्रिसिएशन है। तो जो लैंड डेवलपर के पास है, 25% लैंड जो डेवलपर के पास खुद के पास ही है, वहां मेयर डेवलपर कंस्ट्रक्शन करके दे रहा है, वहां पर दे आर कंसीडरिंग कि वो उसको लैंड भी ट्रांसफर कर रहा है। सो इस केस में लैंड का एप्रिसिएशन भी, और देर आर न्यूमेरस फैक्टर्स बिकॉज ऑफ द मार्केटिंग एंड ऑल द रीजंस, जो इंडिपेंडेंट बायर से प्राइस चार्ज होगा वो बहुत डिफरेंट, हायर, इट मे बी ऑन हायर साइड। यहां पर इन इफेक्ट अगर इन एसेंस की बात करें तो सिर्फ और सिर्फ जो डेवलपर है वो कंस्ट्रक्शन करके दे रहा है 25% के ऊपर, तो 25% कंस्ट्रक्शन ही, कंस्ट्रक्शन का कॉस्ट ही वैल्यू होना चाहिए, रादर देन सेइंग कि पूरा का पूरा फ्लैट का वैल्यू इंक्लूडिंग द वैल्यू ऑफ लैंड वी विल चार्ज। सो सेकेंडली, अब अगर हम वैल्यूएशन की बात करते हैं तो वैल्यूएशन इज फ्रॉम सेक्शन 15। सेक्शन 15 ऑफ द सीजीएसटी एक्ट प्रोवाइड्स दैट द ट्रांजैक्शन वैल्यू शैल बी द वैल्यू ऑफ द सप्लाई ऑन विच टैक्स इज पेबल अंटिल अनलेस इट इज नॉट इन द फॉर्म ऑफ कंसिडरेशन, मॉनिटरी कंसिडरेशन। तो जहां पर इन काइंड कंसिडरेशन होता है वहां पर गवर्नमेंट ने डिफाइन किया कि जहां पर इन काइंड कंसिडरेशन होगा वहां थ्रू रूल्स द गवर्नमेंट विल डिफाइन कि उसकी वैल्यूएशन कैसे होगी। तो वो वैल्यूएशन रूल 27 में डिफाइन करी। अब यहां पर द गवर्नमेंट थ्रू नोटिफिकेशन हैज अमेंडेड द वैल्यूएशन रूल्स विच इज एन एक्सेसिव डेलीगेशन, बिकॉज गवर्नमेंट को रूल मेकिंग पावर है वैल्यूएशन मैकेनिज्म डिफाइन करने की,
But the government has through exemption notification has provided the value of development right. So again, it can be challenged because it has, agar main example le leta hun, simply. जब 100% डेवलपमेंट राइट्स था उसमें 25% की जो कंस्ट्रक्शन कॉस्ट थी वो लेट से 10 करोड़ रुपीस थी, वो 25% एरिया का जो वैल्यू है बाय इंक्लूडिंग द लैंड वैल्यू वो ऑलमोस्ट 25 करोड़ रुपीस है. सो इन दैट वे मेरा ही लैंड जो मेरे पास ही है 15 करोड़ रुपए का एडिशन हो गया उसके अंदर. सो जहां जहां पर भी ये थ्रू अ कैलकुलेशन जहां जहां पर भी प्रॉब्लम है दिस कैन बी चैलेंज टू रिट कोर्ट. एंड सेकेंडली इट ऑल्सो डिपेंड ऑन द एग्रीमेंट बिकॉज इट स्पेसिफिकली सेज वेयर द कंसिडरेशन इन द फॉर्म ऑफ रेजिडेंशियल और कमर्शियल अपार्टमेंट. सो अगर मैं कॉन्ट्रैक्ट में ये बोल देता हूँ कि मैं आपको 75% ही दे रहा हूँ और मैं 25% में आप मुझे कंस्ट्रक्शन करके दो, सो मैं वहां कंस्ट्रक्शन सर्विस ले रहा हूँ ना कि रेजिडेंशियल और कमर्शियल अपार्टमेंट. सो देयरफॉर इन दैट वी कैन बी प्ले ऑन सेफर साइड बाय एंटरिंग इनटू एन एग्रीमेंट दैट आप हमें कंस्ट्रक्शन सर्विस दोगे, आप हमें अपार्टमेंट ट्रांसफर नहीं करोगे, विच इज जनरली हैपेंस. लास्ट वन, द डेवलपमेंट राइट इन रिस्पेक्ट ऑफ इंडिविजुअल लैंड विच इज आउट ऑफ इज सेविंग और एंसेस्ट्रल लैंड. सो लाइक मैं एक अपना एग्जाम्पल लेता हूँ कि मेरे पास एक मेरा ग्रैंड फादर ने लैंड परचेज किया था, तो वो लैंड के ऊपर मैंने एक डेवलपर को राइट दिया कि ओके आप आओ, क्योंकि मेरे पास पैसा नहीं है तो आप आओ और कंस्ट्रक्शन कर दो इसके ऊपर, एक फ्लोर का आपको बेचने का राइट मिल जाएगा, बाकी के फ्लोर्स आप मुझे दे देना कंस्ट्रक्शन करके, और जो एक फ्लोर होगा वो आप उसको सेल आउट कर देना. सो अगर हम सप्लाई की डेफिनेशन बोल देखते हैं तो सप्लाई की डेफिनेशन में जो है सप्लाई इंक्लूड्स दिस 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 इन द कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस. अब क्वेश्चन ये आता है कि क्या मैं एज एन इंडिविजुअल जिसका एक एंसेस्ट्रल लैंड है बिकॉज मेरे पास इनसफिशिएंट फंड्स हैं और मैं उसको अपने कंस्ट्रक्शन के लिए एक फ्लोर पर्टिकुलर फ्लोर का राइट्स बेचने का कंस्ट्रक्शन के बाद उसको दे रहा हूँ, तो क्या वो इन द कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस है. सो अगर मैं डिपार्टमेंट की बात करूँ, उन्होंने एक एफएक्यू के थ्रू क्लैरिफाई करा था कि ये इवन इन केस ऑफ इंडिविजुअल इट इज टैक्सेबल, बट इन माई व्यू बिकॉज ऑफ इट इज नॉट इन कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस, इट इज इन द पर्सनल कैपेसिटी out of my ancestral land or out of maybe out of my saving which I have purchased, it is not taxable. So इस केस पे आपको एग्रीमेंट भी थोड़ी प्रॉपरली ड्राफ्टिंग करनी होगी कि बिकॉज इट इज नॉट इन द कोर्स ऑफ फर्दरेंस ऑफ बिजनेस तो द एग्रीमेंट शुड ऑल्सो कंटेन सच टाइप ऑफ क्लॉजेस. हम अपनी सेकंड ट्रांजेक्शन पे आते हैं, कंस्ट्रक्शन फॉर लैंड ओनर. तो जॉइंट डेवलपमेंट एग्रीमेंट के अंदर हमने डिस्कस किया कि डेवलपर डेवलपमेंट राइट, लैंड ओनर ट्रांसफर्स द डेवलपमेंट राइट. उसके अगेंस्ट एज वी डिस्कस्ड डेवलपर गिव्स सम कंस्ट्रक्टेड पोर्शन और डू सम कंस्ट्रक्शन ऑन द लैंड ओनर शेयर्स एज इन आवर एग्जांपल 25%. So construction service for the landowner done by the developer is leviable to GST. That is very normally as everyone knows. Now the tax rate, agar main 31 March 2019 tak ki baat karun, to it is simply taxable as 18% considering it to be a works contract. So the valuation which is can be done under rule 27, एज पर दैट वैल्यूएशन जो हमने डिस्कस किया कि जनरली बिल्डर्स डेवलपर्स कॉस्ट प्लस मार्जिन बेसिस पे उसके ऊपर टैक्स कंप्यूट करते हैं. सो डेवलपर्स जनरली जो लैंड ओनर्स के कंस्ट्रक्शन करते हैं उसके ऊपर कॉस्ट प्लस 10% के मार्जिन के ऊपर उसको वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट कैटेगरी में 18% जीएसटी पे करते थे 31 मार्च 2019 तक. बट अगेन इन दिस केस ऑल्सो 1 अप्रैल 2000
2019 से वैल्यूएशन मैकेनिज्म की वजह से टैक्स रेट ट्रीटमेंट चेंज हो गया। सो मैं अगर अब टैक्स रेट ट्रीटमेंट की बात करूं तो टैक्स रेट ट्रीटमेंट की अगर हम बात करते हैं तो अभी हम जब वैल्यूएशन मैकेनिज्म पे जाएंगे उससे हमें पता लगेगा कि जो भी सेल ऑफ फ्लैट के ऊपर टैक्स रेट एप्लीकेबल है वो लैंड ओनर के कंस्ट्रक्शन के ऊपर भी एप्लीकेबल हो जाएगा बिकॉज ऑफ द न्यू वैल्यूएशन मैकेनिज्म। हु इज द पर्सन लायबल टू पे जीएसटी इज द डेवलपर। हु इज द पर्सन लायबल टू पे जीएसटी ऑन दिस। अगेन टाइम ऑफ सप्लाई, जैसे हमने उसके अंदर डिस्कस किया, फर्स्ट टाइम ऑफ सप्लाई 24 जनवरी 2018 तक सेक्शन 13 से गवर्न होगा, 25 जनवरी 2018 से 31 मार्च 2019 तक सेम मॉनेटरी कंसिडरेशन सेक्शन 13, और कंसिडरेशन इन द फॉर्म ऑफ डेवलपमेंट राइट, बिकॉज यहां पर मैं जो सर्विस दे रहा हूं वो दे रहा हूं कंस्ट्रक्शन सर्विस टू द लैंड ओनर, और मुझे कंसिडरेशन किस फॉर्म में मिल रही है, डेवलपमेंट राइट। सो जहां पर कंसिडरेशन इन द फॉर्म ऑफ डेवलपमेंट राइट फॉर कंस्ट्रक्शन सर्विस प्रोवाइडेड टू द लैंड ओनर, द टाइम ऑफ सप्लाई arises when the developer transfer the possession or rights in the constructed complex by entering into a conveyance deed. Again, 1 April 2019 से फिर time of supply change हुआ, monetary consideration section 13, consideration in the form of development right, so मेरे construction service दी और development right के form में consideration मिली, उसका time of supply है issuance of completion certificate or first occupation, whichever is earlier. Now इस case में एक problem arise होता है. See, landowner हमारे example में 25% share landowner का है और 75% share developer का है. So वो 25% share जो डेवलप लैंड ओनर अपने लिए बनवा रहा है वो उसको फर्दर भी सेल करेगा। सो जब लैंड ओनर भी अंडर कंस्ट्रक्शन फ्लैट सेल करता है, विच हम अभी पांचवी फिफ्थ ट्रांजैक्शन में डिस्कस करेंगे, तो उसके ऊपर टैक्स पेबल होता है। सो जब उसके ऊपर टैक्स पेबल है तो वो टैक्सेबिलिटी तो अराइज हो जाएगी एज सून एज वो इनवॉइस रेज करेगा, और जब जब उसका टाइम ऑफ सप्लाई अराइज होगा विद द कस्टमर, लैंड ओनर की टैक्सेबिलिटी तो ड्यूरिंग द कंस्ट्रक्शन वो जब जब अपने 25% शेयर का फ्लैट अंडर कंस्ट्रक्शन में कस्टमर्स को बेचेगा तो उसको टैक्स पे करना है। बट अगर हम उसके मेजर इनपुट सर्विस की बात करें विच इज इन द फॉर्म ऑफ कंस्ट्रक्शन सर्विस बाय द डेवलपर, वो उसका टाइम ऑफ सप्लाई कब है, जब सीसी आ जाए। सो भाई सीसी से पहले जो लैंड ओनर बेचेगा फ्लैट्स उसके ऊपर उसको टैक्स देना है, लेकिन उसका इनपुट टैक्स क्रेडिट उसके पास इनपुट सर्विस की इनवॉइस कब आएगी, डेवलपर से ऑन इश्यूएंस ऑफ सीसी और फर्स्ट ऑक्यूपेशन। सो इसके कारण देयर इज अ पॉसिबिलिटी कि लैंड ओनर के हाथ में आईटीसी एक्यूमुलेट हो जाए। सो इसका सिंपली है, हम डिपार्टमेंट को इंटीमेट करके कर सकते हैं, टाइम ऑफ सप्लाई ने डेफरमेंट करी है टैक्सेबल लायबिलिटी ऑन ऑफ पेमेंट ऑफ टैक्स। सो लेवी अराइज हो गया क्योंकि एज सून एज डेवलपमेंट राइट ट्रांसफर हुआ तो टैक्सेबिलिटी आ गई, मैं कंस्ट्रक्शन सर्विस दूंगा तो टैक्सेबिलिटी आ जाएगी। लेकिन ये जो डेफरमेंट है सिर्फ और सिर्फ लायबिलिटी पे करने की डेफरमेंट है, तो इसको अगर हमें एक्यूमुलेशन नहीं करना है तो लैंड ओनर डेवलपर से कह सकता है ऑन देयर म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग कि आप मुझे टाइम टू टाइम कंस्ट्रक्शन का इनवॉइस रेज कर दे ताकि उसको ऑन टाइम क्रेडिट मिल सके। क्योंकि अगर डेवलपर ने कंस्ट्रक्शन सर्विस के लिए यहाँ पर ये फॉलो किया तो यहाँ पर एक्यूमुलेशन ऑफ क्रेडिट होने के चांसेस हैं। सिमिलरली इन द केस ऑफ डेवलपमेंट राइट ऑल्सो डेवलपर के यहाँ एक्यूमुलेशन के चांसेस हैं। बट ये जो ट्रीटमेंट करें आप डिपार्टमेंट को इंटीमेट करके करें कि हमने टाइम ऑफ सप्लाई से पहले इन एडवांस ही टैक्स जमा करा दिया।
वैल्यूएशन। अब अगर हम बात करते हैं 31 जनवरी 2019 तक, तो वही अगेन द वैल्यूएशन हैज टू बी गवर्न बाय रूल 27 विच सेज कि वेयर द कंसिडरेशन पार्टली और होली रिसीव्ड इन द फॉर्म ऑफ अदर देन मॉनेटरी कंसिडरेशन, तो वहां पर डेवलप वहां पर जो टैक्स जो वैल्यूएशन है वो रूल 27 के अकॉर्डिंग होगी। अगेन यहां पर भी विद इफेक्ट फ्रॉम 1st अप्रैल 2019 थ्रू पैरा 2A ऑफ नोटिफिकेशन नंबर 11/2017, द गवर्नमेंट हैज इंसर्टेड अ वैल्यूएशन मैकेनिज्म फॉर द कंस्ट्रक्शन सर्विस प्रोवाइडेड बाय द लैंड ओनर टू द प्रोवाइडेड टू द लैंड ओनर अगेंस्ट द कंसिडरेशन इन द फॉर्म ऑफ डेवलपमेंट राइट्स। वहां व्हाट दे से व्हाट दे आर ट्रीटिंग इट, वो ये कहते हैं कि आप वो इसको ये ट्रीट कर रहे हैं जैसे हमने पहले भी डिस्कस किया कि यहाँ पर जो लैंड ओनर जो डेवलपर है वो पूरा का पूरा फ्लैट उसको सेल कर रहा है। बी नोटेड हियर, यहाँ पर डेवलपर कंस्ट्रक्शन सर्विस दे रहा है बट डिपार्टमेंट इज ट्रीटिंग इट टू बी कि यहाँ वो उसको पूरा का पूरा फ्लैट ट्रांसफर कर रहा है। तो वो बोलते हैं कि फ्लैट के ऊपर जो टैक्स पेबल है वो वैल्यू सिमिलर जो आपने इंडिपेंडेंट बायर से चार्ज किया वही वैल्यू लेंगे, और जब आप टैक्स पे करेंगे तो 1/3 डिडक्शन टूवर्ड्स लैंड आपको प्रोवाइड कर देंगे, बिकॉज दे आर ट्रीटिंग कि यहाँ डेवलपर जो है वो पूरा का पूरा फ्लैट विद लैंड दे रहा है, तो वो उसको फ्लैट का टैक्सेबिलिटी वो मानते हैं कि उन्होंने उसको फ्लैट सेल किया है, जबकि ऐसा नहीं है। अगेन यहाँ पर भी इशूज हैं क्योंकि आप यहाँ पर कंस्ट्रक्शन सर्विस एज वी डिस्कस इन आर एग्जांपल 10 करोड़ रुपए की कंस्ट्रक्शन सर्विस है आपकी, फ्लैट की वैल्यू है आपकी 25 करोड़ रुपए, और ये मैं बहुत कम ले रहा हूँ। अगर मैं दिल्ली जैसे शहरों की बात करूँ या बॉम्बे जैसे शहरों की बात करूँ जहाँ पर 90-95% तक वैल्यू लैंड की होती है, सो 25% लैंड तो लैंड ओनर का ही है। यहाँ क्या कर रहे हैं कि पहले उस 25% लैंड की जो 90 ऑल टुगेदर 95% वैल्यू है वो लैंड की वैल्यू यहां पर ऐड कर रहे हैं और फिर उसकी 1/3 डिडक्शन दे रहे हैं सिर्फ। सो मैं अपने एग्जांपल में बात करता हूं कि अगर 10 करोड़ की कंसिडरेशन 10 करोड़ कंस्ट्रक्शन कॉस्ट है, 90 करोड़ रुपीज लैंड की वैल्यू है उस 25% शेयर की, तो 10 करोड़ रुपए पे टैक्स लगाने की बजाय गवर्नमेंट कह रही है कि आप उसको फ्लैट सेल कर रहे हो, सो आप 100 करोड़ रुपीज के फ्लैट सेल कर रहे हो, 100 करोड़ रुपए में 1/3 डिडक्शन ले लो लैंड की और 67 करोड़ रुपए पे आप टैक्स दे दो एज इन कंस्ट्रक्शन सर्विस। सो सर्विस टैक्स रिजीम के अंदर ये सर्कुलर के थ्रू आया था, इसीलिए डेवलपर्स इसको फॉलो नहीं करते थे, बट अब यहां पर इन्होंने मैंडेट कर दिया है थ्रू नोटिफिकेशन। सो अंटिल दिस नोटिफिकेशन विल बी चैलेंज्ड, इट विल बी अ प्रॉब्लम from department to the SSCs, because department notification को follow करेगा और ये notification जो valuation है वो बहुत heavily उसको tax करने के लिए है, as we discussed in our example जहां पर मैं 10 करोड़ की construction service दे रहा हूँ वहां पर मुझे 67 करोड़ रुपए के ऊपर tax देना है, so it is altogether मतलब different metrics। तो इसको बिना challenge कर रहे डेवलपर अपनी मर्जी से अगर रूल 27 कॉस्ट प्लस मार्जिन फॉलो करेगा तो प्रॉब्लम आएगा। इस केस में हम डिपार्टमेंट को अगर ऐसा करते हैं तो डिपार्टमेंट को इंटीमेट करें, बट एडवाइजेबल है कि इसको कोर्ट्स के थ्रू सेटल कराया जाए कि ये वैल्यूएशन मैकेनिज्म इज ऑल टुगेदर इनकरेक्ट। ये कुछ स्लाइड्स हैं जो डिस्कस कर चुके हैं हम। Now we are discussing construction of flats units intended for sale. So now we have discussed two transactions which is come under the umbrella of joint development agreement ki development right transfer hote hain aur construction of immovable property construction of flats for the landowner.
Now there is a third lag on the 75% share, हमारे example के अंदर जो 75% share जो developer का है, अब वो developer उस 75% shares को customers के लिए बनाता है. So sale of flat unit which is prior to issuance of CC or first OC. So यहाँ पर अगर हम बात करते हैं sale of flat के अंदर तीन element होते हैं. One element is service, another element is material, third element is land. अगर हम GST से पहले बात करें तो सर्विस एलिमेंट के ऊपर सर्विस टैक्स लगता था, मटेरियल एलिमेंट पे VAT लगता था और लैंड पे एज यूजुअल दोनों स्टैट्यूट एक्सक्लूजन प्रोवाइड करते थे. अब यहां पर गुड्स एंड सर्विस के ऊपर GST लगता है एंड अगेन लैंड के ऊपर टैक्स नहीं लगता है, लेकिन इन्होंने यहां पर लैंड की एक्सक्लूजन एक यूनिक तरीके से दी है विच वी विल डिस्कस. सो देयर इज अ एंट्री 5 इन द शेड्यूल 2 विच सेज कंस्ट्रक्शन ऑफ कॉम्प्लेक्स बिल्डिंग एटसेट्रा इंटेंडेड फॉर सेल टू अ बायर वेयर पार्ट ऑफ द कंसीडरेशन इज रिसीव्ड बिफोर सीसी और फर्स्ट ऑक्यूपेशन इज क्लासिफाइड एज सर्विस. सो दे आर ट्रीटिंग इट टू बी अ सर्विस. तो अब इसका क्या क्रक्स है कि अगर कोई फ्लैट का एग्रीमेंट जहां पर पार्ट ऑफ द कंसिडरेशन इज रिसीव्ड बाय द डेवलपर प्रायर टू द इश्यूएंस ऑफ कंप्लीशन सर्टिफिकेट ऑफ द प्रोजेक्ट और प्रायर टू द फर्स्ट ऑक्यूपेशन, उस केस के अंदर जो टैक्सेबिलिटी है इट विल बी कंसीडर्ड एज सर्विस. अब अगर हम टैक्स रेट की बात करते हैं रेजिडेंशियल और कमर्शियल प्रोजेक्ट की, तो 31 जनवरी 2019 तक जो टैक्स रेट्स थे वो थे 18%. 18% इज द टैक्स रेट एंड देर इज अ 1/3 डिडक्शन टूवर्ड्स लैंड. नाउ बिकॉज शेड्यूल एंट्री 5 ऑफ शेड्यूल 3 सेज दैट सेल ऑफ लैंड इज नॉट टैक्सेबल, सो देयरफॉर दे हैव प्रोवाइडेड द डिडक्शन for land, but they have provided a standard deduction of 1/3 of land. So in the previous regime also there are lot of litigations in which the standard deduction towards the land has been challenged, because in a states like Delhi, Mumbai, as we discussed, 80-95% value belongs to the land. Now if we talk about the 2 crore flats in the Delhi, the value of construction is only out of 2 crore flats, the value of construction to the developer is only 30-40 lakhs and the value towards land is almost 1.5 crore. But if we go by this deduction, to ye kya kar raha hai, 2 crore में आपको एक 1/3 डिडक्शन देता है एंड रिमेनिंग वैल्यू के ऊपर विच इज ऑलमोस्ट 1.37 crores उसके ऊपर 1.33 crores के ऊपर ये आपको जीएसटी लगा देता है. वेयर एज आइडियली द मेटी इट शुड बी ओनली टैक्सेबल ओनली ऑन मटेरियल एंड गुड्स विच इज 50 lakhs आउट ऑफ 2 crores, बट ये आपको 67% की डिडक्शन दे रहा है, 1/3 की डिडक्शन दे रहा है 67% पे. सो इनडायरेक्टली दे आर टैक्सिंग द लैंड एज वेल. सो अगेन वी हैव आल्सो चैलेंज्ड इट इन द दिल्ली हाई कोर्ट और पंजाब एंड हरियाणा कोर्ट में वी हैव चैलेंज्ड इट इन द स्टैंडर्ड डिडक्शन ऑफ लैंड. सो द रिजल्ट इज स्टिल पेंडिंग. अब अगर हम न्यू टैक्स रेट्स की बात करते हैं, सो एज वी डिस्कस्ड 1 अप्रैल 2019 से एक मेजर शिफ्ट आया था रियल एस्टेट स्ट्रक्चर के अंदर. सो व्हाट द गवर्नमेंट हैज डन, एक बार उससे पहले हम एक डिस्कस कर लेते हैं कि जो 18% का रेट है कुछ प्रोजेक्ट्स के अंदर विच आर नोटिफाइड प्रोजेक्ट
which was provided in the tax rate notification, like PMAY projects, वहां पर जो टैक्स रेट था वो 12% था और 1/3 की डिडक्शन के बाद 8% रह जाता था। अब 1 अप्रैल 2019 से द गवर्नमेंट हैज चेंज द टैक्स स्ट्रक्चर फॉर द रियल एस्टेट और ऑप्शन दिया उन प्रोजेक्ट्स को जो ऑलरेडी चल रहे हैं, सो दैट इज कॉल्ड ऑनगोइंग प्रोजेक्ट। जो प्रोजेक्ट्स 1 अप्रैल 2019 से पहले चल रहे थे उनको ऑप्शन दिया कि आप नए टैक्स स्ट्रक्चर में आ सकते हैं या आप ओल्ड टैक्स स्ट्रक्चर जो अभी हमने डिस्कस किया वो कंटिन्यू कर सकते हैं। सो देयर इज अ ऑप्शन टू द ऑनगोइंग प्रोजेक्ट्स। अब जो नया टैक्स रेट ऑनगोइंग प्रोजेक्ट्स के लिए था वो क्या था, 5% इफेक्टिव रेट। तो टैक्स रेट है 7.5% और अगर 1/3 डिडक्शन लैंड की कर दें तो इफेक्टिव रेट 5% रह जाता था। बट वट ऑन वट इट इज अवेलेबल, इट इज अवेलेबल ऑन द रेजिडेंशियल हाउसिंग प्रॉपर्टीज। सो वट आर दिस रेजिडेंशियल हाउसिंग प्रॉपर्टीज, एज वी डिस्कस रेजिडेंशियल रियल इस्टेट प्रोजेक्ट देर इज अ डिफाइंड। वट दिस इज ऐसे प्रोजेक्ट जिनके अंदर 15% या 15% से कम कमर्शियल अपार्टमेंट्स हैं, उसको इन्होंने बोला रेजिडेंशियल रियल इस्टेट प्रोजेक्ट। सो 15% या 15% से कम अगर कमर्शियल अपार्टमेंट है तो दैट इज कॉल्ड रेजिडेंशियल रियल इस्टेट प्रोजेक्ट। उसके अंदर बोथ रेजिडेंशियल अपार्टमेंट एंड कमर्शियल अपार्टमेंट का जो टैक्स रेट होगा वो 7.5% होगा और आफ्टर 1/3 डिडक्शन टूवर्ड्स लैंड इफेक्टिव रेट 5% होगा। ऐसे प्रोजेक्ट जिसमें कमर्शियल 15% से ज्यादा है उनको इन्होंने बोला रेजिडेंशियल रियल इस्टेट प्रोजेक्ट। उस केसेस में रेजिडेंशियल जो रेजिडेंशियल अपार्टमेंट है वो इफेक्टिवली 5% से टैक्सेबल होंगे और जो कमर्शियल अपार्टमेंट है वो अगेन ओल्ड टैक्स रेट विच इज 18% एंड इफेक्टिव 12% वो उसी के ऊपर टैक्सेबल होंगे। सो कमर्शियल प्रोजेक्ट इन अ विच द कमर्शियल अपार्टमेंट्स जो 15% या 15% से ज्यादा है किसी प्रोजेक्ट में, उस केस में वो पुराने रेट से ही टैक्सेबल होंगे। अब आते हैं द गवर्नमेंट हैज डिफाइंड अफोर्डेबल रेजिडेंशियल हाउसिंग प्रॉपर्टीज। जीएसटी काउंसिल ने इसको डिफाइन किया था कि 60 स्क्वायर मीटर्स और 90 स्क्वायर मीटर्स इन नॉन मेट्रोस एंड वैल्यूज अप टू 45 लाख। सो प्लीज नोट, ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए। ऐसे प्रोजेक्ट, ऐसा अपार्टमेंट, ऐसा रेजिडेंशियल अपार्टमेंट या ऐसा कमर्शियल अपार्टमेंट जिस प्रोजेक्ट में 15% से कम कमर्शियल अपार्टमेंट है, अगर उस अपार्टमेंट का एरिया 60 स्क्वायर मीटर इन मेट्रो सिटीज एंड 90 स्क्वायर मीटर इन नॉन मेट्रो सिटीज एंड उसकी वैल्यू जो है वो 45 लाख से कम है, बोथ कंडीशन शुड बी सेटिस्फाइड, तो उस पर 1% का जीएसटी लगेगा इफेक्टिवली। सो रेट इज 1.5% एंड आफ्टर 1/3 डिडक्शन इफेक्टिव रेट इज 1.5। एंड अफोर्डेबल हाउसेस जो पहले इफेक्टिवली 8% पे चार्ज होते थे वो अब इफेक्टिवली 1% पे आ जाएंगे। सो जो पीएमएवाई के प्रोजेक्ट्स थे जहां पर सीएलएस, एक उसमें एग्जांपल होता है कि बायर ने सीएलएसएस स्कीम के अंदर लोन लिया हुआ है या वो प्रोजेक्ट पीएमएवाई में बना है, तो वहां पर पुरानी स्कीम में 8% इफेक्टिव रेट लगता था। अगर वो नए टैक्स स्ट्रक्चर में शिफ्ट हो गया वो पिछला प्रोजेक्ट, तो उसके अंदर वो 1% के ऊपर शिफ्ट हो जाएगा। अब नए प्रोजेक्ट जो 1 अप्रैल 2019 के बाद प्रोजेक्ट स्टार्ट हुए, न्यू प्रोजेक्ट, उनके लिए नई टैक्स स्ट्रक्चर में आना कंपलसरी था। सो नए टैक्स स्ट्रक्चर में आना कंपलसरी था और वहां पर जो टैक्स रेट्स थे वो इफेक्टिव 1% फॉर अफोर्डेबल रेजिडेंशियल प्रॉपर्टीज और 5% इफेक्टिव रेट एज वी डिस्कस्ड ऑन रेजिडेंशियल प्रॉपर्टीज एंड ऑन कमर्शियल अपार्टमेंट इन द रेजिडेंशियल रियल एस्टेट प्रोजेक्ट। अब जो नए टैक्स रेट्स की कंडीशंस थी वो एक बार डिस्कस करते हैं। पहली कंडीशन इसकी थी कि आपको
जो टैक्स पेमेंट करनी है वो सिर्फ और सिर्फ कैश में करनी है, आप क्रेडिट से पेमेंट नहीं कर सकते इसकी। अब इसमें एक प्रॉब्लम अराइज हुआ, जो ऑनगोइंग प्रोजेक्ट थे, ऑनगोइंग प्रोजेक्ट के केस में जिन्होंने नया टैक्स स्ट्रक्चर फॉलो किया, अगर उनको, क्योंकि उनका प्रपोर्शनेट क्रेडिट एलिजिबल था कैरी फॉरवर्ड करना, तो अब उनके पास क्रेडिट तो है और उनकी कोई और सप्लाई है नहीं, उनके पास एक्यूमुलेटेड क्रेडिट तो है, बट जो नए टैक्स स्ट्रक्चर के अंदर टैक्स पे करना है वो कैश में पे करना है, तो उस एक्यूमुलेशन का क्या होगा? वो क्रेडिट एज इट इज एक्यूमुलेटेड रहेगा अगर उसको यूटिलाइज करने के लिए डेवलपर के पास कोई और सप्लाई नहीं है तो। सो दिस इज अ प्रॉब्लम फेस्ड बाय द डेवलपर्स हु हैव शिफ्टेड टू द न्यू टैक्स स्ट्रक्चर। द सेकेंड कंडीशन इज कि डेवलपर को इनपुट टैक्स क्रेडिट नहीं मिलेगा। अब इसके ऊपर एक क्वेश्चन है कि इनपुट टैक्स क्रेडिट इन्होंने डिनाई कर दिया, सेइंग कि आपको वो 5% या 1% टैक्स देना है और आप इनपुट टैक्स क्रेडिट नहीं लेंगे। मग अगर हम सेक्शन 16 की बात करें, सेक्शन 16 ऑफ द सीजीएसटी एक्ट और द स्टेट जीएसटी एक्ट प्रोवाइड्स दैट इनपुट टैक्स क्रेडिट कैन बी अवेल्ड ऑन एनी सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेज इन द कोर्स ऑफ फर्दरेंस ऑफ बिजनेस सब्जेक्ट टू द फोर कंडीशंस। सो उन्होंने वहां पर चार कंडीशन डिफाइन कर दी सेक्शन 16 के अंदर। अब इसके अलावा पूरे जीएसटी लॉ के अंदर अगर सेक्शन 17(5) को हटा दें तो डेवलपर के ऊपर क्रेडिट लेने की कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है थ्रू द एक्ट। मगर यहां पर गवर्नमेंट ने क्या किया, एक कंसेशनल रेट ऑफ टैक्स 5% इस कंडीशन के साथ दे दिया कि आप आईटीसी नहीं ले सकते। सो आईटीसी कैन नॉट बी डिनाइड थ्रू मी अ नोटिफिकेशन। मुझे मेरा एक्ट, माई एक्ट, माई सेक्शन 16 नो वेयर रिस्ट्रिक्ट टू अवेल मी आईटीसी, तो ये नोटिफिकेशन कैसे रिस्ट्रिक्ट कर सकती है? सेकंड पॉइंट, अगर गवर्नमेंट का ये प्ली है कि हमने आपको कंसेशनल रेट ऑफ टैक्स दिया है इसलिए हम आपको आईटीसी रिस्ट्रिक्ट कर रहे हैं, सो माय सेकंड प्ली विल बी कि आप इसको ऑप्शनल रखें। आप फर्स्टली द लॉ नो वेयर रिस्ट्रिक्ट मी टू अवेल आईटीसी बिकॉज इट इज इन कोर्स ऑफ फर्दरेंस ऑफ बिजनेस। और अगर आपको यही एक बैकअप में है कि आपने मुझे कंसेशनल रेट दिया है तो आप उसको ऑप्शनल रखें, यू शुड प्रोवाइड मी द ऑप्शन, बिकॉज जो प्रोजेक्ट 1/4/2019 के बाद स्टार्ट हुआ उनके पास ऑप्शन ही नहीं है। सो ऑन दीज टू ग्राउंड्स द डेवलपर्स हूसोएवर फेसिंग द प्रॉब्लम्स इन नॉन अवेलमेंट ऑफ क्रेडिट एंड देयर प्रोजेक्ट कॉस्ट इज इंक्रीजिंग ड्यू टू दिस रिस्ट्रिक्शन दे कैन चैलेंज इट इन द रिट कोर्ट सेइंग दैट there is no restriction under the statute for availing the ITC to the developer and notification is going beyond the act as well as the rules. In the rules there is no restriction. Now reversal of ITC attributable to construction in a project time of supply which is on or after 1st April. So jo projects jo developers ऑनगोइंग प्रोजेक्ट 1 अप्रैल 2019 के बाद शिफ्ट हुए हैं नए टैक्स स्ट्रक्चर में, उनको रिवर्सल करना था उस आईटीसी का जो एट्रीब्यूटेबल है 1 अप्रैल 2019 के बाद, क्योंकि वो 1 अप्रैल 2019 के बाद नया टैक्स स्ट्रक्चर फॉलो करेंगे। सो जब ये रिवर्सल की कंप्यूटेशन उन्होंने डिफाइन करी तो उन्होंने इसमें एक कैपिंग लगाई। वो कैपिंग क्या थी? वो कैपिंग थी कि अगर आपकी इनवॉइसिंग और आपकी रिसिट में 25% से ज्यादा का डिफरेंस है तो इस कैलकुलेशन के लिए आपकी जो वैल्यू कंसीडर होगी वो रिसीट प्लस 25% कंसीडर होगी। सो इस कैपिंग की वजह से, इस 25% वाली कैपिंग की वजह से मेरा जो आईटीसी एलिजिबल है वो कम हो जाता है और जो मेरा आईटीसी रिवर्सल के लिए है वो बहुत ज्यादा हो जाता है। एग्जाम्पल के तौर पे उस कैपिंग की वजह से मेरा जो एलिजिबल लेटर से मेरा 10 करोड़ का आईटीसी मैंने लिया था
31 मार्च 2019 तक उस 10 करोड़ के आईटीसी में से 3 करोड़ का आईटीसी मेरा 1 अप्रैल 2019 के बाद एट्रिब्यूटेबल था और 7 करोड़ का क्रेडिट मेरा 31 मार्च 2019 तक के कंस्ट्रक्शन के लिए एट्रिब्यूटेबल था। अब 3 करोड़ का जो क्रेडिट मेरा 1 अप्रैल 2019 के बाद के कंस्ट्रक्शन को एट्रिब्यूट है वो मुझे रिवर्स करना होगा अगर मैं नया टैक्स स्ट्रक्चर ऑप्ट करता हूं। बट वहां पर एक कैपिंग की वजह से जो 25% ऑफ रिसीट शुड बी नॉट इफ द रिसीट इज नॉट मोर देन 25% ऑफ द बिलिंग अमाउंट जो वो कैपिंग है एक वो कैपिंग की वजह से मेरा रिवर्सल जो है मेरा एलिजिबल क्रेडिट रह जाता है 3 करोड़ लेट्स 2 करोड़ और मेरा रिवर्सल बन जाता है 8 करोड़। सो मेरा एलिजिबल क्रेडिट रिस्ट्रिक्ट हो रहा है सीधा 7 करोड़ से 2 करोड़ और मेरा जो रिवर्सल है वो सीधा 3 करोड़ से 8 करोड़ बन गया। सो देर इज अ टोटली लॉस बिकॉज ऑफ द कैपिंग और उस कैपिंग का कोई रैशनल ही नहीं है। दैट इज टोटली विदाउट एनी reasons, दे हैव put it a capping on this. So if any of the developer is facing issue because of this capping, they are required to reverse any excess credit. They can challenge it in the writ court. So in the new tax structure, there are many conditions. As far as हमने अभी जो 3 condition discuss की हैं, तीनों एक problematic conditions हैं। ये 4th condition हम discuss करेंगे 5th transaction में। Sorry for the interruption. I just want to know that can we have some queries because we are running out of time. Five minutes or? Yeah, sure, sir. Thank you, sir. Okay. थर्ड जो इसकी और कंडीशन है वो है कि आपको जो 80% ऑफ द इनपुट एंड इनपुट सर्विसेज हैं वो रजिस्टर्ड परचेज बायर से खरीदने सेलर से खरीदने और अगर आपका 80% से परचेजेस रजिस्टर्ड डीलर से शॉर्टफॉल होगा तो आपको आरसीएम में टैक्स पे करना होगा और सीमेंट जो है आपको 100% रजिस्टर्ड पर्सन से खरीदना है। देर आर अनदर कंप्लायंस रिक्वायरमेंट विच आर नाउ बी फॉलोड टू बी फॉलोड बाय द डेवलपर्स कि उनको सेपरेट इनवर्ड सप्लाई की डिटेल मेंटेन करनी थी, उनको कैलकुलेशन करना है शॉर्टफॉल का 30 जून तक ऑफ सब्सिक्वेंट फाइनेंशियल ईयर और उनको वो लायबिलिटी अपनी डिस्चार्ज करनी है। नाउ लेट अस डिस्कस द 4th ट्रांजेक्शन सेल ऑफ डेवलप प्लॉट्स। सो सेल ऑफ डेवलप प्लॉट्स एज वी डिस्कस्ड सेल ऑफ लैंड इज एक्सक्लूडेड फ्रॉम द शेड्यूल 3। इट इज नाइदर ट्रीटेड एज सप्लाई ऑफ गुड्स not supply of service as per schedule 3 of the CGST act, so therefore it is not levable to GST. but service tax regime se ek fight chalta aa raha hai. wo fight kya hai ki developed plots jab hum bechte hain to developed plot mein plot jata hai, plot of land jata hai aur uski development bhi hoti hai. to department isko bolta hai ki aap development of plots separately kar rahe hain buyer ke liye, isliye aap tax denge on the development portion. सो अगर हम इस लिटिगेशन की बात करें तो जो अभी चल रहा है और अगर इस लिटिगेशन से बचने की बात करते हैं तो इस लिटिगेशन से बचने का एक तरीका है कि आप डेवलप अपने एग्रीमेंट के अंदर इसकी वैल्यू सेग्रीगेट कर दें, डेवलपमेंट चार्जेस के ऊपर जीएसटी चार्ज कर लें और साथ ही साथ अगर हम डेवलपमेंट चार्जेस के ऊपर जीएसटी चार्ज करेंगे तो डेवलपमेंट करने के लिए जितने एक्सपेंडिचर हुए हैं उसका हमें क्रेडिट मिल जाएगा और अल्टीमेट इम्पैक्ट सिर्फ वैल्यू एडिशन पे आएगा। The fifth transaction is sale of flats unit by the landowner. So हमारे एग्जाम्पल में जो 25% शेयर लैंड ओनर का था वो जब लैंड ओनर प्रायर टू इश्यूएंस ऑफ सीसी अपने इंडिपेंडेंट बायर्स को बेचेगा सो दैट इज टैक्सेबल ऑन द सेम टैक्स स्ट्रक्चर एज वी डिस्कस्ड इन अर्लियर। इसमें एक कंडीशन है जो नए टैक्स स्ट्रक्चर में है, वो क्या कंडीशन बोलती है, क्योंकि अगर आप देखें नए टैक्स स्ट्रक्चर के अंदर सेल ऑफ क्रेडिट डिनाइल है तो कंसेशनल रेट जो 5% का टैक्स रेट है उसके ऊपर क्रेडिट डिनाइल है, लेकिन उसका एक एक्सेप्शन दिया हुआ है। उसका एक्सेप्शन क्या है कि जो डेवलपर ने लैंड ओनर को टैक्स चार्ज किया ऑन द कंस्ट्रक्शन सर्विस,
उसका लैंड ओनर क्रेडिट ले सकता है, लेकिन वो कितना क्रेडिट ले सकता है उसकी कंडीशन ये है कि लैंड ओनर ने अपने जो फ्लैट फर्दर बेचे हैं वो प्रायर टू इश्यूएंस ऑफ सीसी बेचे हों और उसके ऊपर टैक्स पे किया हो, और वो क्रेडिट उसी एक्सटेंट तक मिलेगा जितना लैंड ओनर ने अपनी आउटवर्ड सप्लाई ऑन द सेल ऑफ फ्लैट पे किया है, मैक्सिमम उतना ही क्रेडिट मिलेगा ऑन द इनपुट्स व्हिच इज रिसीव फ्रॉम द डेवलपर इन द फॉर्म ऑफ कंस्ट्रक्शन सर्विस.